भाई रश करवा रहे हैं मेरे M4 लेके ये। कहाँ गए? अरे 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 रुक गए आप। अरे भाई भाई यूजर फुट नहीं दिया भाई। Reloading. अरे स्लाइड कर रहे हैं। Target down. हो रहे अरे Reloading. यूजर में हैक दिखाता हूँ। इनको हैक दिखाना था अंदर से। भाभी डिमोटिवेट मत करना, IPL भी खेलना है उसी बात। अरे अरे मत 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 मर गए मर गए ओ भाई भाभी फॉलो रहे मेरी गेम तो आपसे तो ना पाएगा और विंडो सर्च करना पड़ता है। हेलमेट गया मेरे को मेरा नहीं करना पड़ेगा, ये कैसे मर जाएंगे। स्प्रे तो है, पिस्टल का स्प्रे तो है। और एक जंपिंग अब तो मर जाएंगे, अब तो मर गए। अरे मैं जीत गया। हाँ क्या करो ऐसा घुमाना पड़ेगा भाई, बहुत मुश्किल। पिस्टल से तो बहुत मुश्किल है, कोई और गन होती ना तो हो जाता तो इजीली अपन लेट बना देते हैं। और 1090 देना हैंड कैम एंड गारो ओपी मतलब क्या वन लास्ट की स्टैम्प है, लेटेस्ट स्टैम्प आगे मुझे भाई मैं वार की फॉर्म आ रही है भाई मेरे को वो मेरे अरे बाबा अभी सीरियस हो जाओ थोड़ा। अरे हेलमेट गया सिर्फ हेलमेट गया। अरे रिलोड नहीं। अरे ये कहाँ हो? अरे ओ अभी देखो वेट कर दिया तो बुला के कहाँ पे पाएगा। अरे यार
हो गया। अब फिर से स्कैम नहीं हो पाया मैं तो। मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया। पिस्टल से तो ना हो पाएगा, पिस्टल से तो बहुत गंदा होता है। ये पिस्टल के अलावा मुझसे किसी से नहीं हो पाएगा।